Very good morning to all the dear students of class 10. Dear students, today I am going to explain the next chapter of his first flight, chapter 2, Nelson Mandela, Long Walk to Freedom, which is written by Nelson Mandela. It means Nelson Mandela, Long Walk to Freedom, the second chapter of first flight, is an autobiography written by Nelson Mandela himself. ऑटोबायोग्राफी क्या है? आत्मकथा. जब इंसान स्वयं अपनी जीवनी के बारे में लिखे तो वो ऑटोबायोग्राफी है. जब कोई व्यक्ति दूसरे के बारे में लिखता है, when someone writes about some other person, that is biography. But what is autobiography? When you write for yourself, जब आप स्वयं अपने लाइफ को एक्सप्लेन करते हैं खुद, तो वो कहलाता है ऑटोबायोग्राफी. So this chapter, first of all, you should know, is an autobiography. Now, before I explain the theme and the summary of this story, let me tell you something about Nelson Mandela. Dear students, Nelson Mandela is one of the most famous, one of the greatest moral and political leaders of the modern day world. Everyone knows that the policy of apartheid ended only because of him. It was the hard-fought struggle by Nelson Mandela and others also, but he was the main person behind the end of the policy of apartheid. Now, what do you mean by the apartheid? Racial policy. Black people were discriminated by the white people. This was the policy of apartheid. Nelson Mandela himself was black, so he fought for justice. He brought revolution in South Africa. As a result, people of South Africa got justice. Black people got freedom. And you will be amazed to know that for this kind act, for this hard-fought struggle, Nelson Mandela got Nobel Peace Prize. He got Nobel Peace Prize. He also became the president of his country, South Africa. Now, dear students, let me tell you something about his early days. Dear students, he was born on 18 July 1918 in the village of Mawezo in the Eastern Cape. So he was born in the village of Mawezo in the Eastern Cape. He served as the president from 1994 to 1999. Term is for 5 years. So he became the president of South Africa and served the country from 1994 to 1999. He was the first South African president to be elected in the fully democratic election in South Africa. 10th of May. 10th of May was a day of freedom for South Africa, and there was a huge gathering of international leaders and dignitaries at the oath-taking ceremony. So all the international leaders gathered in the oath-taking ceremony, which was conducted on 10th of May. So you should be aware of the date. It is 10th of May when all the international leaders, they gathered in the public building of Pretoria. So it is the name of the city where the swearing-in ceremony took place. And Nelson Mandela was surprised because almost all the international leaders, all the leaders from different countries gathered there. They supported Nelson Mandela. So he thanked them also. उन्होंने धन्यवाद दिया उन सभी नेताओं को, सभी personalities को, जो विश्व के विभिन्न देशों से वहाँ पर एकत्रित हुए थे. This showed solidarity. एकजुटता शामिल हुई वहाँ पर, एकजुटता दिखी, जिसके लिए Nelson Mandela ने बहुत धन्यवाद भी दिया सभी को. Nelson Mandela, as you know, whenever anyone becomes the president or
prime minister or any responsible post, after the swearing in ceremony, one gives speech. जैसे ही प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति किसी भी देश में नियुक्त होते हैं तो वो फिर एक भाषण देते हैं. उन्होंने भी भाषण दिया, नेल्सन मंडेला ने भी भाषण दिया. He gave a speech on the victory of peace, justice and human dignity. उन्होंने अपने स्पीच में सबसे ज़्यादा महत्व दिया जस्टिस को, न्याय को, क्योंकि उन्हें ऐसा लगा कि डेफिनेटली ब्लैक पीपल दे गॉट जस्टिस. पीस, बहुत ज़्यादा कॉर्डियल रिलेशंस नहीं थे. आई टोल्ड यू ब्लैक पीपल गॉट सफर्ड बाय द हैंड्स ऑफ वाइट पीपल. बहुत प्रताड़ित हो रहे थे, एक्सप्लॉइट किए जा रहे थे वो, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं पीसफुल एटमोसफियर वॉज नॉट देयर इन द कंट्री. बट वंस ही बिकेम द प्रेसिडेंट, वंस ब्लैक पीपल गॉट विक्ट्री, देयर वॉज पीस इन द कंट्री. ही ऑल्सो टॉक्ड अबाउट ह्यूमन डिग्निटी. डिग्निटी भी बहुत मायने रखता है एक इंसान का, अपनी गरिमा है, तो उन्होंने उसका भी जिक्र किया था. देन इन हिज स्पीच ही ऑल्सो प्लेज्ड, उन्होंने ओथ लिया था, शपथ लिया था, दैट ही इज गोइंग टू फ्री द पीपल ऑफ साउथ अफ्रीका फ्रॉम द सफरिंग, फ्रॉम पॉवर्टी एंड डिस्क्रिमिनेशन. गरीबी दूर करेंगे, सफरिंग दूर करेंगे, डिस्क्रिमिनेशन दूर करेंगे. डिस्क्रिमिनेशन मीन्स जो भेदभाव हो रहा था उसको दूर करने के लिए उन्होंने अपने स्पीच में कहा. A colorful show by jets and helicopters depicting military's might and loyalty took place. So in that ceremony, helicopters flew over the sky. Might, one could see the might of the military. Military personnels अपने power को वहाँ पर show कर रहे थे लोगों में. टू नेशनल एंथम्स वर संग टू सिग्निफाई इक्वेलिटी एंड इंक्लूजन. ये आपको बहुत ध्यान रखना है इस बात का कि ऑन दैट डे टू नेशनल एंथम्स वर संग. वन नेशनल एंथम वॉज संग बाई द वाइट पीपल, द अदर नेशनल एंथम वॉज संग बाई द ब्लैक पीपल, द ओल्ड नकोसी सिकलेल. सो दिस इज द नेशनल एंथम ऑफ साउथ अफ्रीका. इट वॉज ओल्ड, सो this was sung by the whites. White people sang this national anthem, Nkosi Sikelel, Nkosi Sikelel, Nkosi Sikelel. On the other hand, another national anthem was sung by the blacks. Black people also sang one national anthem. It was Die Stem. So that national anthem was termed Die Stem. A new system was formed that recognized the rights and the new diastem, freedom for all. Mandela recalled the contributors and thanked them for their sacrifice. Many people sacrificed their lives also. Jaise for example, aapne dekha ki hamara desh Bharat bhi azad hua. But in that freedom struggle, you understand, you know how many people sacrificed their lives. ठीक उसी प्रकार से साउथ अफ्रीका को फ्रीडम इतनी आसानी से नहीं मिली थी. मेनी पीपल सेक्रीफाइज्ड देयर लाइव्स, उन्होंने अपना पूरा लाइफ सेक्रीफाइस कर दिया. ये आसान नहीं होता है कि इंसान सब कुछ कर सकता है लेकिन अपना अपनी जान देने के लिए वो तैयार नहीं होता. और जिस व्यक्ति में ये जज्बा आ जाए तो समझिए कि उसने सबसे बड़ा काम कर लिया. जो देश के लिए मरने को तैयार है, जो राइट्स के लिए, जो अपने अधिकारों के लिए मरने के लिए तैयार है, उस इंसान ने तो सब कुछ पा लिया एक तरह से. ऐसा ही कुछ हुआ. एंड बिकॉज ऑफ दैट नेल्सन मंडेला थैंक्ड ऑल द लीडर्स हु सैक्रिफाइज्ड देयर लाइव्स. मेनी सिटीजन्स ऑल्सो सैक्रिफाइज देयर लाइव्स, कॉमन पीपल सैक्रिफाइज देयर लाइव्स. सो ही थैंक्ड ईच एंड एवरी वन. उन्होंने अपने स्पीच में यहाँ तक कह दिया, A country is rich because of its people, not because of the minerals
एक देश में बहुत खनिज संपदा है, मिनरल रिसोर्सेस हैं, लेकिन वहाँ के लोग आपस में शांति में नहीं रह रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा फाइट कर रहे हैं, दैट कंट्री विल नेवर बी पीसफुल. सो नेल्सन मंडेला इन हिज स्पीच सेट दैट अ कंट्री इज रिच ओनली बाय इट्स पीपल, नॉट बाय द मिनरल रिसोर्सेस इट हैज. अकॉर्डिंग टू हिम करेज इज नॉट द एब्सेंस ऑफ फियर बट विक्ट्री ओवर इट. बहुत अच्छी बात उन्होंने कही है. साहस ये थोड़ी है कि हम में डर नहीं है, हर व्यक्ति में डर होता है, लेकिन साहसी व्यक्ति वो है जो उस डर को भी जीत लेता है. साहसी व्यक्ति वो होगा जो कठिन परिस्थितियों को सामना करने के लिए वो तैयार होगा, न कि उससे डरेगा. सो ही सेड करेज इज नॉट द एब्सेंस ऑफ फियर बट इट इज अ विक्ट्री ओवर इट. करेज इज विक्ट्री ओवर फियर. तो हर इंसान को ये कोशिश करनी चाहिए कि वो डर से घबराए नहीं, बल्कि उसे जीतने का प्रयास करे. ही ऑल्सो सेड पीपल शुड नॉट लव अदर्स, नॉट हेट देम बिकॉज ऑफ द कलर और रिलीजियन. नो डिस्क्रिमिनेशन शुड बी मेड. उन्होंने अपने स्पीच में ये साफ संदेश दिया कि लोगों को किसी के कलर को देख करके किसी से प्यार नहीं करना चाहिए, किसी की जाति धर्म को देख करके प्यार नहीं करना चाहिए. वी ऑल आर इक्वल, सो नो वन शुड बी डिस्क्रिमिनेटेड ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजियन, कास्ट, कलर और क्रीड. सो ही टॉक्ड अबाउट ऑल दीज थिंग्स इन हिज एड्रेस स्पीच. उन्होंने अपने इस इनॉग्रल स्पीच में जब वो प्रेसिडेंट बने थे तो ये सारी बातें कही थी. देन ही ऑल्सो सेड दैट ए मैन हैज ट्विन ऑब्लिगेशंस. ए मैन इन हिज लाइफ हैज टू रेस्पॉन्सिबिलिटीज. वन ऑब्लिगेशन इज टूवर्ड्स हिज फैमिली एंड द अदर वन इज टूवर्ड्स हिज कम्युनिटी एंड द कंट्री. सो ही ऑल्सो गिव्स मैसेज, ही गिव्स अ मैसेज टू द कॉमन पीपल दैट everyone should fulfill two obligations, one towards the family and the other one towards the community, society and the country. ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात उन्होंने कही थी कि हर इंसान को दो obligations को पूरा करना होता है पूरे जीवन में. क्या वो दो जीवन में obligations हैं? पहला तो अपने परिवार के प्रति उनका जो दायित्व है उसे करना होता है. दूसरा जो उसे समाज के लिए करना है, समाज के लिए करना है, समुदाय के लिए करना है, देश के लिए करना है. तो हर किसी को इन ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करने के लिए तैयार रहना चाहिए. उन्होंने अपने स्पीच में यह भी कहा था और उन्हें कहा ए पर्सन शुड ट्राई टू क्रिएट अ बैलेंस बिटवीन दीज ट्विन ऑब्लिगेशंस. इन ऑब्लिगेशंस में अपने आप को बैलेंस करने का भी उन्होंने सलाह दिया कि दोनों के प्रति हमारा ध्यान होना चाहिए. वन शुड नॉट फोकस ऑन ओनली वन ऑफ द ऑब्लिगेशंस एंड फॉरगेट द सेकंड ऑब्लिगेशन. नो, एवरी वन शुड ट्राई टू फोकस ऑन बोथ द ऑब्लिगेशंस एंड ऑलवेज ट्राई टू फुलफिल देम. मंडेला सेड दैट फ्रीडम हैज डिफरेंट एस्पेक्ट्स. उन्होंने ये भी कहा है कि फ्रीडम का अलग अलग दायरा है, एस्पेक्ट उसका अलग है, समझने का तरीका अलग है. जैसे फॉर एग्जाम्पल फॉर किड्स फ्रीडम मीन्स टू प्ले. जो छोटे छोटे बच्चे हैं अगर उनको उनकी आज़ादी की बात हम करें तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं उनकी आज़ादी क्या है, वो कब आज़ाद महसूस करेंगे? वो अपने आप को तब आज़ाद महसूस करेंगे जब उन्हें खेलने का मौका दिया जाए, जब उन्हें भागने का मौका दिया जाए. एवरी वन हैज डिफरेंट फ्रीडम आस्पेक्ट्स. मंडेला के साथ भी ऐसा ही हुआ था. बचपन में उन्हें भी लगता था कि उन्हें पास की नदियों में जाने का मौका मिल जाए, उन्हें जो है दोस्तों के साथ समय बिताने का मौका मिल जाए, उनके लिए आज़ादी बस यहीं तक है. लेकिन नहीं, बाद में जैसे ही वो बड़े हुए ही रियलाइज्ड फ्रीडम इज नॉट रिस्ट्रिक्टेड टू वंस एन्जॉयमेंट. किसी की खुशी तक ये आज़ादी सीमित नहीं है. और आपने देखा कि आगे चल करके पूरे देश के लिए उन्होंने स्ट्रगल किया और जीत भी दिलाई. नेल्सन मंडेला ज्वाइंड द अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस. जो उनकी पार्टी थी वो थी ANC, अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस,
He wanted that people of South Africa must live with dignity and respect. The only thing which he wanted is, he requested the people of South Africa to live peacefully, maintain cordial relations with one another. He wanted the oppressor and the oppressed to be liberated. Oppressor, जो आपको exploit कर रहा है, जो आपको परेशान कर रहा है, जो आपको प्रताड़ित कर रहा है, oppressed, वो section society का, वो section जिसको exploit किया जा रहा है, दबे कुचले लोग जो होते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात उन्होंने कही थी कि सिर्फ oppressed को ही free नहीं करना है, उन्होंने बड़े स्पष्ट शब्दों में कहा था कि oppressed यानी जो दबे कुचले लोग हैं, सिर्फ उन्हें ही आजादी नहीं चाहिए, जो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं उनको भी फ्री करना होगा, उनके माइंडसेट को बदलने की आवश्यकता है, उनमें जो गलत धारणाएं हैं लोगों के प्रति उसको खत्म करने की आवश्यकता है. सो ही ऑलवेज सेड दैट इट इज नेसेसरी टू लिबरेट बोथ द ऑपरेसर एंड द ऑपरेस्ड. उन्होंने साफ कहा था कि दोनों को आजादी मिलनी चाहिए, दोनों को आजाद करने की आवश्यकता है. एक तो वो सेक्शन है जो पूरी तरीके से एक्सप्लॉइट हो रहा है, जिसको लोगों ने पूरी तरीके से प्रताड़ित किया है, वो कहीं भी जा रहे हैं तो उन्हें ह्यूमिलिएशन फेस करना पड़ रहा है, उन्हें हर जगह जो है उन पर दबाव बनाया जा रहा है. दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनका माइंडसेट गलत है. एक इंसान गलत नहीं होता, उसकी धारणाएं गलत हो जाती हैं. तो उन्होंने कहा कि ऑपरेसर जो हैं, जो दूसरों को प्रताड़ित कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, उनके माइंड वैल्यूज को भी चेंज करने की आवश्यकता है, मॉरल वैल्यूज को भी चेंज करने की आवश्यकता है. और दूसरा सेक्शन तो उन लोगों का है जो भाई इनसे परेशान है. सो ही वॉन्टेड टू लिबरेट बोथ द ऑपरेसर एंड द ऑपरेस्ड. ही asked his countrymen to be in peace. तो यही उनका ये जो स्पीच था. This chapter is all about what he said in his inaugural speech. Yes, अगर मैं इस chapter के summary की बात करूँ तो यही सारी चीज़ें जो उन्होंने अपने inaugural speech में कही थी वही इस chapter में कहा गया है. लेकिन और भी कुछ details, I want to share some more details. Now, you all know that the oath-taking ceremony in our country takes place at the Red Fort in New Delhi. Similarly, the swearing-in ceremony when Nelson Mandela became the president was organized in the Union Building of Pretoria. Kis building mein wo ceremony ko organize kiya gaya? Union Building of Pretoria. Pretoria ek shahar hai, South Africa ka. पब्लिक बिल्डिंग्स क्या होते हैं? दूसरा सवाल ये हो सकता है कि हमारे पास पब्लिक बिल्डिंग्स क्या हैं. पब्लिक बिल्डिंग्स लाइक द पार्लियामेंट हाउस, द राष्ट्रपति भवन, द सुप्रीम कोर्ट एंड मेनी मोर. इस तरह के और भी जो बिल्डिंग्स हैं, दीज आर दी पब्लिक बिल्डिंग्स. लाइकवाइज द स्वेरिंग इन सेरेमनी ऑफ नेल्सन मंडेला वॉज ऑर्गेनाइज इन द यूनियन बिल्डिंग ऑफ प्रिटोरिया. तो ये आपको ध्यान रखना है. क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पूछे गए हैं एनसीईआरटी में, तो आपको यू नीड टू फोकस ऑन दैट. देन इन द चैप्टर यू विल सी द 10th मे हैज बीन कॉल्ड एज ऑटम डे. अब ये आश्चर्य की बात है, ऑटम डे तो नहीं है 10th मे, ये तो समर को कहीं ना कहीं समर को सीजन को शो कर रहा है. लेकिन उनके लिए ऑटम इसलिए था because Nelson Mandela did not expect that all the leaders throughout the globe will come to attend the ceremony, they will show the solidarity. उन्हें ये विश्वास ही नहीं था कि विश्व के इतने सारे नेता, इतनी eminent personalities वहाँ पर आएंगी. और इसलिए उन्होंने कह दिया कि 10th of May, which is extremely hot in South Africa, you must be aware of this fact that Africa is also known as the dark continent. So extreme heat is there. But then also he called 10th of May as an autumn day because he never expected that all the international leaders
will gather in the inaugural ceremony, in the inaugural oath-taking ceremony of Nelson Mandela. So it is very important. This, it was the first democratic non-racial government. For the first time in South Africa, black person became the president. ये भी बहुत बड़ी बात है कि South Africa में पहली बार एक democratic government का formation हुआ और उसमें काले व्यक्ति को president बनाया गया, वो काला व्यक्ति जिसको oppressed माना जाता था. South Africa में काले लोगों को बिल्कुल कह सकते हैं कि निम्न दर्जा दिया गया था. आज वही काला इंसान आज उन्हीं का एक रिप्रेजेंटेटिव प्रेसिडेंट था. तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट था नेल्सन मंडेला के लिए. सो ही कॉल्स 10th of May एज एन ऑटम डे इन साउथ अफ्रीका. लार्जेस्ट गैदरिंग, इट वॉज द लार्जेस्ट गैदरिंग ऑफ इंटरनेशनल लीडर्स. देन ही ऑल्सो मैंशंस एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर, एक टर्म है, चैप्टर में आप पढ़ेंगे. उन्होंने स्पीच में कहा कि टुडे यू विल सी एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर. यू विल सी एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर. क्यों कहा था उन्होंने ये? ही कॉल्ड दिस इवेंट एज एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर बिकॉज टुडे बोथ द ब्लैक पीपल एंड द वाइट पीपल got equality. Unko samanta mila. They got equal rights. And that is why it was a natural human disaster for the whites. Safed jo log the, jinhe bada hi ghamand tha apne color ko lekar ke, unke liye ye bahut bada disaster tha. Unhone saaf saaf kaha. It was a glorious achievement that a black person had become the president of the country where the blacks were not considered as human beings. Unhe to human beings bhi nahi kaha jata tha. They were treated very badly. So he called this event as an extraordinary human disaster. Then I told you two national anthems were sung. Why these national anthems were sung? In order to show the equality between the black people and the white people. Then one question can be, what does courage mean to Mandela? So according to Mandela, courage doesn't mean absence of fear, but it's victory over fear. So according to him, brave men shouldn't be fearless. उन्हें fearless नहीं होना चाहिए, but should be able to conquer fear. डर पर जीत हासिल करना जरूरी है. Very important question comes, what 10 obligations does Mandela mention? Mandela जो है वो कौन से 10 obligations का जिक्र करते हैं? ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण question है जिसको आपको prepare करना है. तो ये सारी चीज़ें हैं इस chapter में. मैं आशा करता हूँ कि आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी. और कुछ important questions हैं, उसको आप अगर prepare कर लें तो बहुत बेहतर होगा. मैं आपको बताता हूँ, यू राइट इट डाउन एंड देन यू ट्राई टू आंसर दोज क्वेश्चंस. आप उसको फिर लिखने का प्रयास कीजिए. फर्स्ट क्वेश्चन जो आ सकता है, जो बनता है, वो है, व्हाई इज 10th of May इम्पॉर्टेंट फॉर साउथ अफ्रीका? व्हाई इज 10th of May इम्पॉर्टेंट फॉर साउथ अफ्रीका? सेकेंड वन इज, what did Nelson Mandela pledge when he took the oath as the president? Again, I would like to repeat this question. What did Nelson Mandela pledge when he became the president of the South Africa? Then you can write character sketch of Nelson Mandela. नेल्सन मंडेला का चरित्र चित्रण भी आप लिख सकते हैं. आप उनके स्पीच के उन बातों को ऐड कर सकते हैं जो उन्होंने अपने देश के लोगों से एक्सपेक्ट किया था, उसको भी आप ऐड कर सकते हैं. देन व्हाट डज मंडेला से अबाउट द पॉलिसी ऑफ एपरथेट?